नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल वैदिक मेडिकोज में। दोस्तों आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं एस्कोरिल एलएस सिरप का, जिसे कि मैन्युफैक्चर करता है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल। इसकी एमआरपी है दोस्तों 118 रुपये। दोस्तों एक कॉम्बिनेशन दवा है दोस्तों, जो कि बलगम वाली खांसी में मोस्ट कॉमनली यूज होती है। दोस्तों ये जो दवा है हमारी श्वास नली और फेफड़ों में जो जमे बलगम होता है उसको पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है दोस्तों। ये 3 दवाओं के कॉम्बिनेशन से बना होता है ये सिरप। लीवोसाल्ब्यूटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड और ग्वानिफेसिन। इसमें दोस्तों जो एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड होता है वो एज ए म्यूकोलाइटिक काम करता है, जो बलगम को पतला करके उसे बाहर निकालने में मदद करता है। लीवोसाल्ब्यूटामोल एज ए ब्रोंकोडायलेटर होता है, जो कि हमारे श्वास नली की जो मांसपेशियां हैं उनको आराम देके बलगम को निकालने में मदद करता है। और ग्वानिफेसिन एज ए एक्सपेक्टोरेंट काम करता है दोस्तों, जो कि कफ की चिपचिपाहट को कम करके उसे एक्सपेल आउट होने में मदद करता है दोस्तों। और दोस्तों काफ़ी कॉमन दवा है ये, जो आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोरों में आसानी से मिल जाएगी दोस्तों। इसको दोस्तों आप खाने के साथ या खाने से पहले दोनों कंडीशन में ले सकते हैं। इसको लेने के बाद कभी कभार कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल जाते हैं दोस्तों, जैसे जी मिचलाना, डायरिया, पेट खराब होना या वॉमिट होना, जो कि अस्थायी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जो दवा यूज करने को जब डिसकंटिन्यू कर देते हैं आप तो उसके बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं दोस्तों। वैसे तो काफ़ी कॉमन दवा है दोस्तों ये, जो आपको आसानी से मिल जाएगी। लेकिन अगर आपको एस्कोरिल एलएस अगर नहीं मिलती है तो इसकी सब्स्टिट्यूट की बात करता हूँ। इसके लिए अगर आपको एस्कोरिल एलएस नहीं मिल रही तो आप एम्ब्रोडिल एलएस एरिस्टो फार्मा का दोस्तों ये ले सकते हो, या चेरिकॉफ एलएस सन फार्मा का ये ले सकते हो। आस्ताकाइंड एलएस मैनकाइंड फार्मा का ये इस्तेमाल कर सकते हो। लिबोलिन प्लस सिरप सिप्ला का ये ले सकते हो दोस्तों। तो ये सारे काफ़ी कॉमन और रिजल्ट ओरिएंटेड सिरप हैं दोस्तों, जो कि बलगम वाली खांसी में काफ़ी इफ़ेक्टिव हैं दोस्तों। इस सिरप के साथ कुछ सेफ्टी प्रिकॉशन भी होते हैं, जैसे कि अगर प्रेगनेंसी की कंडीशन है किसी को, या ब्रेस्ट फीडिंग, और अगर कोई मदर अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करा रही है तो उस कंडीशन में उनको इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है। या कोई लीवर डिजीज़ से ग्रसित पेशेंट है या किडनी से रिलेटेड पेशेंट है, उन्हें भी इस सिरप को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आपको अगर किसी भी मेडिसिन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है दोस्तों आपका, तो हमें कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।